अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इजाज़ मोबाइल इंफॉर्मेशन। तो आज हम बेस्ट शोल्डरिंग जो एक रिंगर को अटैच करने के लिए लगाते हैं, तो उसका तरीक़ेकार समझेंगे। तो चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो ये एक हमारे पास फ्रेंड्स बोर्ड है और इसको हम सबसे पहले अच्छी तरह से जो शोल्डर है उसको वॉश कर लेंगे। ये एक फ्रेंड्स वायर है, वायर की मदद से हम इसका जो पहले जो भी शोल्डर हुआ है उसको अच्छी तरह रिमूव करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना जो पहले जो इसके ऊपर जो लगी चीज़ थी वो उसको अच्छी तरह रिमूव कर लिया और इसको अब हम अच्छी तरह से वॉश करेंगे। अब हम फ्रेंड्स इसके ऊपर पेस्ट लगाएंगे। ये हमने पेस्ट लगा दी इसके ऊपर। अब हम इसको शोल्ड करेंगे। अब हम फ्रेंड जो वाइब्रेटर है उसको हम अटैच करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो फिंगर वो कितने खूबसूरत तरीके के साथ लगा है। इसमें अब जो वायर है वो निकलेगी नहीं कभी भी। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें
शेयर करें, लाइक करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।